हाय फ्रेंड्स, देखिए आज मैंने अपने पीसी में वाईफाई चलाने के लिए फ़्लिपकार्ट से यूएसबी था कुछ, जो मेरे दोस्त विवेक ने मुझे बताया था कि अगर तू इसे लगाएगा अपने पीसी में तो तेरा वाईफाई पकड़ेगा तेरा पीसी, यानी चलने लग जाएगा उसमें वाईफाई। तो आइए आज इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि कैसे काम करेगा क्या इसके अंदर। तो पहले खोलता हूँ मैं। चलिए खोलता हूँ इसे। काफ़ी टाइट सील लग रही है मुझे इसकी। रुकिए मैं अपनी सीधा से खोलूँ इसे और देखिए खोलता हूँ मैं इसे। काफ़ी टाइट है ये, पर मैं देखता हूँ इसे खोल के। और इधर से भी थोड़ा इधर से फट जाए। हाँ ये खुल गया ऑलमोस्ट। इसके अंदर क्या है देखते हैं। हाँ खुल गया खुल गया खुल गया। तो सबसे पहले ये देखते हैं, ये सफ़ेद सफ़ेद कुछ निकला और जैसा कि मैं दिखाऊंगा आपको ये क्या है। ये क्या है, ये देखिए हमारा बिल है जो मैंने मंगाया है, अपना जो भी है इसका बिल है ये। चलिए इसे साइड में रखते हैं और देखते हैं इसके अंदर और क्या है। और इसके अंदर ये हमारा, ये रहा हमारा जो मैंने बनाया। बिनटोन कंपनी का ये है वाईफाई के लिए, एक्सपी के लिए, विंडोज 7 के लिए। और यही है। उसे खोलता हूँ अभी, कैसे खुलेगा ये। अच्छा इधर से, इसे भी साइड में रखते हैं। अब इसे खोलता हूँ, ये क्या है, इधर से खुलेगा। हाँ इधर से। तो ये खुल गया ऑलमोस्ट। और इससे अच्छा ये ऐसे खुलेगा। ओ उसमें सीडी भी है एक, देख सकते हैं आप। इसमें छोटी सी सीडी है जिससे हमारा चलेगा ये। पता नहीं ये मेरे पीसी में लगेगी या नहीं लगेगी, और देखता हूँ मैं। और कहाँ गया हमारा वो, हाँ ये रहा। ये आ गई, ये देखिए। ये है हमारी 802 ये कुछ, ये से हमारा पीसी में। अभी मैं अगली वीडियो में दिखाऊंगा कि मेरे पीसी में मैंने क्या करा था कि उसमें वाईफाई कनेक्ट करने लग गया। तो इसके साथ एक ये छोटी सी सीढ़ी मिली है, पता नहीं मेरे पीसी में लगेगी या नहीं लगेगी। तो बस आज मैंने इसकी अनबॉक्सिंग करी। ये हमारा विंडोज 7 में भी चल जाएगा। ओके बाय बाय फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त आकाश कुमार और आप देख रहे हैं टेक्निकल पापा जी। और मैं बता दूं, ये मुझे मेरे पापा जी ने दिलाया है।